दोस्तों, क्या आप भी चाहते हैं कि आपकी जावा स्पैरो तेज़ी से ज़बरदस्त ब्रीड दे दें? क्या आपने भी सालों से जावा रखी हुई है लेकिन ब्रीड नहीं आ रही? ब्रीड आ रही है लेकिन बच्चे मर जाते हैं, अंडे ख़राब हो जाते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो आपके लिए एक ख़जाना है, क्योंकि आज मैं इन सारे सवालों का एक ही हल है और मैं आपको वही देने वाला हूँ इसी वीडियो में। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद सलीम और आप देख रहे हैं प्रिंसेस पैराडाइज। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो जावा स्पैरो ब्रीडिंग फार्मूले के ऊपर है। ऐसा फार्मूला जो आपने ना तो कभी सुना होगा, ना तो कभी किया होगा। बिल्कुल एक खजाना की तरह है। दोस्तों, जावा स्पैरो एक अब बाहर से लोगों को जो नज़र आता है, लोग कहते हैं कि ये जावा स्पैरो एक मजबूत परिंदा है। लेकिन दोस्तों, जावा स्पैरो मजबूत है, लेकिन साफूड के साथ। अगर साफूड के बगैर ये देखा जाए तो जावा स्पैरो बिल्कुल मजबूत नहीं है। दोस्तों, आज जो मैं ये जो फार्मूला जो सॉफ्टवुड आप भाइयों को बताने वाला हूँ, वो हैरानकुन रिजल्ट देने वाला सॉफ्टवुड है। और अगर आप उस सॉफ्टवुड पर अमल करेंगे और वो अपने परिंदों को देंगे तो इंशाल्लाह आपके परिंदे ज़बरदस्त ब्रीड करेंगे। दोस्तों, सॉफ्टवुड और कुछ नहीं होता, बस थोड़ी सी मोहब्बत होती है परिंदों के साथ, थोड़ी सी नरम ग़िज़ा होती है जो परिंदों को हज़म करने में आसानी हो। उसमें उसमें मेरे वो सॉफ्टवुड है। दोस्तों, सॉफ्टवुड अगर आप अपने जावा पिंजस को देंगे और ये सॉफ्टवुड देंगे जो मैं आपको अभी बताने वाला हूँ, तो आप यकीन नहीं करेंगे कि आपके पास 100% सर्वाइव रेशो आएगा। अगर बच्चे आएंगे तो 100% बच्चे आपके बड़े होंगे अल्लाह के हुक्म से, इंशाल्लाह। और अगर साफूड आप ये साफूड अपने जावा पिंचिस को देंगे तो वो माशाल्लाह से बेहतरीन अंडों की क्वांटिटी होगी उसकी। तो दोस्तों, आपका ज़्यादा टाइम ख़राब नहीं करना है हमको, हमें चलना है सॉफ्टवुड के ऊपर। और वो सॉफ्टवुड जो बड़े बड़े ब्रीडर बताते नहीं, लेकिन मैं आज अपने इस प्लेटफॉर्म से आप सब भाइयों को ये सॉफ्टवुड का ये रेसिपी बताने वाला हूँ। दोस्तों, आपने ऐसा करना है कि एक अंडा लेना है, उसी के साथ थोड़ी चावल लेनी है, उसी के साथ आधा टुकड़ा डबल रोटी का लेना है, और उसी के साथ थोड़ी सी मिलवर्म्स, मोरिंगा और झींगा का पाउडर लेना है। दोस्तों, बनाने का तरीका बहुत आसान है, बहुत ही आसान। आपने ऐसा करना है कि अच्छी तरीके से चावलों को पहले बॉयल करने हैं, फिर अंडों को बॉयल करने हैं। जब चावल पक जाए तो उसे एक प्लेट में निकाल लें और कद्दूकश के साथ अंडे भी बारीक कर ले। उबले हुए अंडे बारीक बारीक चावलों पर करते रहे। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि जिस तरह से मैं ये कर रहा हूँ, बिल्कुल आपने इसी तरह से ऐसा करना है। दोस्तों, बिल्कुल इसी तरह से जिस तरह से मैंने ये साफूड ये साफूड बनाने वाला हूँ। अब इसी में दोस्तों, आपने थोड़ी सी एग शेल पाउडर भी ऐड करने हैं। थोड़ी सी मामूली सी मकदार में नमक भी ऐड कर देने हैं, और डबल रोटी भी इसी में ऐड कर देनी है। दोस्तों, डबल रोटी मैंने आज इसमें ऐड नहीं की, लेकिन आप लोग कर सकते हैं। दोस्तों, ये जब आ, इस पर मोरिंगा का पाउडर भी थोड़ी सी छिड़कना है, और थोड़ी सी मिलवम्स का पाउडर और थोड़ी सी झींगा का पाउडर इसी पर ऐड कर देने हैं। दोस्तों, अगर आपके जावा स्पैरो ये साफूड दिन में एक मरतबा भी थोड़ी सी मकदार में खा ले तो आपके परिंदे इतने बड़े साइज़ के हो जाएंगे कि आप बोलेंगे कि ये एग्जीबिशन साइज़ जावा मैंने लिया है। दोस्तों, जब अंडा हम अपने परिंदों को देते हैं तो अंडे में प्रोटीन होता है, और प्रोटीन आप सब भाइयों को पता है कि एक ताकतवर चीज़ है, बहुत अच्छी चीज़ है परिंदों में भी, इंसानों में भी।
تو اگر آپ یہ سافٹ فوڈ اپنے جاوا پنچز کو دیں گے تو آپ اس سے کیا کیا ہوگا دوستو، اس سے آپ کی جاوا اسپیرو انڈوں کی تعداد میں اضافہ ہوگا، بچے جب آئیں گے تو مریں گے نہیں اللہ کے حکم سے، اور آپ کے پاس ہیلتھی جاوا جاوا اسپیرو کا پیر ہوگا۔ یہ بہت اچھی چیز ہے پرندوں کے لیے۔ دوستو اگر آپ بھی اسی طرح کی بریڈ چاہتے ہیں جو میں نے آج کی ویڈیو میں میں نے اپنی اویری کا سسٹم آپ بھائیوں کو دکھا دیا ہے، اگر آپ بھی اسی طرح کا بریڈ چاہتے ہیں تو آپ یہ سافٹ فوڈ پر لازمی عمل کریں اور یہ سافٹ فوڈ اپنے جاوا پنچز کو دیا کریں۔ اگر آپ یہ ریگولر دیا کریں گے تو آپ کی جاوا اسپیرو کی سائز اتنا انکریز ہوگا کہ آپ بھی حیران ہو جائیں گے کہ یہ ایگزیبیشن سائز جاوا ہے۔ تو دوستو ہماری یہ آج کی چھوٹی سی ویڈیو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹس میں اپنے رائے کا اظہار لازمی دیجیے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پرندوں کا خاص خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔